चल कपड़े गंदे हो गए। आज देख सकते हैं कराची का क्या हाल हो रहा है, पूरा डूब रहा है। ये देखें, आप क्या पहन रहा है बारिश में? ये देखें, ये डूब रहा है। ये देखें, क्या इससे पूछो ये क्या कर रही है? नहीं इससे आयान बोले देखो हमारा सारा सामान बिक गया, हमारा सारा सामान गीला है। ये देखो सारा सामान बिक गया। ये देखो ये इन आंटी को घर से निकाल दिया जाए। इमरान खान आप कुछ कहेंगे इस बारे में?